चढ़दी कला का ना है भगवंत, सीधे स्तोर रीढ़ी हड्डी का ना है भगवंत। भगवंत कोई कला मस्करा नहीं है। मैं भगवंत नूं कदे डिगदे नहीं वेख्या, उह तां डिग्गिआं नूं खड़ा करन वाले मुड़िआं चों। अज वाला भगवंत ते साडे वाला पुराना भगवंत च बहुत अंतर है। कच्चे वेड़िआं ने जिहड़ा सानूं सबक पढ़ाया, सच्ची अड़े थोड़े वेले सानूं बड़ा कम आया। आडा बन्नेआं ते दौड़दे ना असीं कदे डिग्गे, संगमरमर उत्ते सानूं तुरना ना आया। पंजाब दा अज वी कख नहीं विगड़िआ, अज वी पंजाब मुड़ उसर सकदा, उठ सकदा। पंजाब नूं सिर्फ लुट्टण वाले ते कुट्टण वाले जे घटणगे तां पंजाब दा कुछ नहीं विगड़िआ। ਉਹ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣ ਗਏ ਸੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ ਹੋਏਗੀ, ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕੀ ਹੋਈਆਂ? ਉਹੀ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਮਿੱਤਰਤਾਈਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਹੁਣ ਗੱਲਾਂ ਕੁਛ ਹੋਰ ਹੋਈਆਂ, ਸਟੇਟ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੋਈਆਂ, ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੋਈਆਂ? ਭਗਵੰਤ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਮੇਰੇ ਲਈ ਮਨ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ, ਮੇਰੇ ਲਈ ਮਨ ਇਹ ਰੱਖਦਾ ਕਿ ਭਗਵੰਤ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਦਿੰਦਾ। ਜਦੋਂ ਸਹੁੰ ਚੁੱਕ ਸਮਾਗਮ ਸੀ ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਾਸਲਾ ਸਾਡਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀ। ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਕਤਾਰ 'ਚ ਬੈਠਾ ਸੀ ਉੱਥੋਂ ਵਾਹਵਾ ਦੂਰ ਸੀ। ਮੈਨੂੰ ਵੇਖਣ ਸਾਰ ਭਗਵੰਤ ਤੁਰੀ ਉੱਠ ਕੇ ਆਏ, ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ, ਜਿਵੇਂ ਛਾਤੀ ਨੇ ਲੱਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਠੰਡ ਪਈ, ਚੌਖੀ ਠੰਡ ਪਈ। ਤੁਸੀਂ ਯਕੀਨ ਕਰੋਗੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵਧਾਈਆਂ ਮੈਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਪਹੁੰਚਣ 'ਤੇ ਭਗਵੰਤ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣਨ ਦੀਆਂ ਲੇਖਕਾਂ ਨੇ, ਗਾਇਕਾਂ ਨੇ, ਆਮ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਮੈਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਸੀ ਵੀ ਯਾਰ ਇੰਨਾ ਪਾਪੂਲਰ ਹੈ ਇਸ ਧਰਤੀ 'ਤੇ। ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ 'ਚ ਘਿਰਿਆ ਹੋਇਆ ਜਿਵੇਂ ਬੱਤੀਆਂ ਦੰਦਾਂ 'ਚ ਜੀਭ ਘਿਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਜੀਭ ਹਰ ਵਾਰੀ ਟੁੱਕੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ। ਮੈਨੂੰ ਯਕੀਨ ਹੈ ਕਿ ਬੱਤੀਆਂ ਦੰਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਗਵੰਤ ਸਾਲਮ ਸਬੂਤਾ ਉਹ ਰੋਲ ਪਲੇ ਕਰਦਾ ਹੀ ਰਹੇਗਾ। ਵੱਡਿਆਂ ਦੇ ਮੋਹ ਅਤੇ ਨਿੱਕਿਆਂ ਦੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਹਰ ਜੰਗ ਜਿੱਤੀ ਹੈ ਮੈਂ ਇਸੇ ਹਥਿਆਰ ਨਾਲ। ਪ੍ਰਾਈਮ ਏਸ਼ੀਆ ਟੀਵੀ 'ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਨੰਦਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ। ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਹਿਤ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਹਸਤੀ ਸਰਦਾਰ ਗੁਰਭਜਨ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ, ਗੱਲਬਾਤ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਸਾਹਿਤ ਨਾਲ ਜੁੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਲਿਟਰੇਚਰ ਨਾਲ ਜੁੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਗੱਲਾਂ ਅਤੇ ਤਮਾਮ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ, ਪੰਜਾਬ ਹਾਲਾਂਕਿ ਕਿਸ ਦੌਰ 'ਚੋਂ ਗੁਜ਼ਰ ਰਿਹਾ, ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਪ੍ਰਾਈਮ ਏਸ਼ੀਆ ਟੀਵੀ 'ਤੇ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਨੰਦਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਸ਼ਾਇਰ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਿੱਥੇ ਕੁ ਖੜਾ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਕੀ ਸੰਭਾਵਨਾਵਾਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ? ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਦੇ ਨਾ ਭੁੱਲੀਏ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਚੰਗੀ ਗਵਰਨੈਂਸ ਔਰ ਵਿਕਾਸ ਦੇ ਮੌਕੇ। ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਸਾਡੇ ਸਾਹਾਂ ਸਵਾਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਕਿਸਮ ਦਾ ਖੋਟ ਰਲ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਆਸਵੰਦ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ, ਔਰ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਗੁੱਸਾ ਕੱਢਿਆ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ 75 ਸਾਲ ਗਵਰਨੈਂਸ ਦਿੱਤੀ, ਪਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਨ ਇੱਛਿਤ ਨਤੀਜੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ। ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਦਿਨ ਵੀ ਯਾਦ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਹੁੰਦੇ ਸਾਂ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਨੂੰ ਪੱਕੀ ਸੜਕ ਬਣਨ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮਿੱਟੀ ਆਪ ਖੁਦ ਪਾ ਕੇ, ਢੋਲ ਵਜਾ ਕੇ, ਗੀਤ ਗਾ ਕੇ, ਬੰਦੇ ਜਨਾਨੀਆਂ, ਪੂਰਾ ਰਸਤਾ ਅਰਥਵਰਕ ਸਾਰਾ ਆਪ ਕੀਤਾ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਜੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਵਕਤ ਯਾਦ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 5 ਰੁਪਏ ਦਿਹਾੜੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਇੱਕ ਮਜ਼ਦੂਰ ਦੀ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਘਰ ਪਰਤੀ ਸਰਪੰਚ ਨੂੰ 5-5 ਰੁਪਈਏ ਦਿੱਤੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੰਦਾ ਹੋਰ ਲਾ ਲਓ। ਉਦੋਂ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਵਤਨ ਸਾਡਾ ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਵਿਕਾਸ ਇਹਦੇ 'ਚ ਲੁਕਿਆ ਹੋਇਆ, ਜਦੋਂ ਸੜਕ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਨੂੰ ਬਣੇਗੀ ਤਾਂ ਵਿਕਾਸ ਦਾ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਰਾਹ ਖੁੱਲ੍ਹੇਗਾ। ਹੌਲੀ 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 ਖਿਸਕਦੇ ਖਿਸਕਦੇ ਇੱਥੇ ਕੱਪੜ ਗਏ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਇਹ ਮੁਲਕ ਲੁੱਟਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕੁੱਟਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਬੇਗਾਨਗੀ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹ ਵਤਨ ਸਾਡਾ ਨਹੀਂ। ਸ਼ਾਇਦ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਹੀ ਸੁੰਗੜ ਦੇ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦੇ ਮੌਕੇ, ਸਿੱਖਿਆ ਤੰਤਰ ਦੀ ਮਹਿੰਗੀ ਪੜ੍ਹਾਈ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਤਮ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦੀ ਕਮੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਵੀ ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਉਸ ਆਤਮ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨੂੰ ਜਗਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਈਏ, ਜਿਸ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਕਰਪਟ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਛਾਣਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਦੇਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਪਰਚੁਨਿਟੀਜ਼ ਪੈਦਾ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਔਰ ਜਿਹਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਾਂ ਟੰਗਣਾ, ਜੇ ਇਸ 'ਚ ਕਾਮਯਾਬੀ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਗਵਰਨੈਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਧਾਰ ਹੋਵੇਗਾ ਅਤੇ ਵਿਕਾਸ ਦੇ ਮੌਕੇ ਪਲੈਨ ਕਰਨੇ ਪੈਣਗੇ, ਔਰ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਤਮ ਬਲ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਮਿਲੇਗਾ ਕਿ ਇਹ ਵਤਨ ਸਾਡਾ। ਅਤੇ ਜੇ ਉਹ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਬਹਾਲ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਰਤਮਾਨ ਹਕੂਮਤ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ
तो मैं समझदा कि पंजाब का अज भी कख नहीं बिगड़िया, अज भी पंजाब मुड़ उसर सकता उठ सकता, पंजाब नूं सिर्फ लुट्टण वाले ते कुट्टण वाले जे घटणगे तां पंजाब दा कुछ नहीं विगड़िया, अजे तक भी पंजाब अपने बलबूते उठण दे काबल है। सब तुहाडियां मुख्यमंत्री साहब दे नाल कोई पुरानियां यादां सांझां ओह दिलचस्पियां ओह पंजाबियों नूं बड़ी चंगियां लगियां, ओह आखर जानना चाहुंदे ने कि बतौर मुख्यमंत्री ते एक भगवंत मान तुसीं उहनां नूं कलाकार दे तौर ते भी देखिया, उहनां नूं डिगदे भी देखिया, उठदे भी देखिया, अज इस वड्डे मुकाम ते पहुँचते भी देखिया, वह गल्लां बातां अज की एहसास तुहाडे मन दे विच ने, वलवले की ने दिल दे? मैं भगवंत नूं कदे डिगदे नहीं वेख्या, पहली गल तां मैं तुहाडी गल कंट्रैक्ट कर दां कि भगवंत नूं मैं कदे डिगदे नहीं वेख्या, उह तां डिग्गिआं नूं खड़ा करन वाले मुड़िआं चों। कई बार असीं किसी सोच धारा दे विच डुब जांदे सी ते अचनचेत फोन आउंदा, सानूं लगदा सी कि सानूं जिवें ऑक्सीजन मिल जांदी है, और मेरे वर्गे मेरे ख्याल मेरे मित्र लैरी जी 10-15 दोस्त होर ने जो उदास होंदे ने तो भगवंत नूं फोन कर लैंदे ने। आ मुख्यमंत्री बनने तो बाद दे समय दी मैं गल नहीं कर रहा, पहलां दी गल करदा, क्योंकि हुण रिस्पोंसिबिलिटी एड्डी वड्डी है सिर दे उत्ते, पंजाली एड्डी वड्डी धौण ते रख दित्ती पंजाब दे लोकां ने विश्वास करके कि अज वाला भगवंत ते साडे वाला पुराना भगवंत च बहुत अंतर है। अज जदों बहुत मैच्योर गल्लां अपनियां प्रेस स्टेटमेंट्स असैम्बली च या आम विहार च करदा है तो कई बार आप सोचीदा कि साडा वो भगवंत कित्थे गया। सच जाणो चढ़दी कला दा नाम है भगवंत, सीधे स्तोर रीढ़ दी हड्डी दा नाम है भगवंत, भगवंत कोई कला मस्खरा नहीं है। बड़े लोग उहदा कद निक्का करन दी कोशिश करदे आ, दुश्मनां ते करना करना अपने भी कई बार कर दिंदे ने, पर वो हारन वाला नहीं है, डिगण वाला नहीं है, टुटण वाला नहीं है, लिफण वाला नहीं है। बड़े लोगों इस गल का भरम है कि वो फलां की गुलामी करता जी, फलां की आह करता जी, वह करता जी। यार सहयोग लैण नूं गुलामी जो तुसीं मन्नदे हो तो तुसीं की समझदे हो इंसान नूं कि एक सिर जिहड़ा मेरा सिर है कल्ला ये हर फैसले नूं करन दे काबल है? जे काबल हुंदा तां 75 साल सानूं ठीक गवर्नेंस ना मिलदी, ये तो कलैक्टिव विजडम नाल निकलना पैना सानू। तो वह मुख्यमंत्री बन गए से, उस तो बाद तुसी उन्हां नाल मुलाकात की होएगी, गल्लां बातां की हुई, उही पुरानियां मित्रताइयां वाले गल्लां हुई ने, या फिर तुहानू लगता कि हुण गल्लां कुछ होर हुई, स्टेट नूं लैके हुई, पंजाब नूं लैके हुई, होर कुछ गल्लां हुई, इस बार मिजाज कुछ वक्खरा सी, इस बार गलबात रूहदारी कुछ वक्खरी सी? भगवंत मान ने जिस दिन आप सहुं चुकी है ना, मैं उस दिन पाकिस्तान जाना सी, शायद 14 तरीक से उस दिन कि 16 सी शायद, मैं 14 नूं चला गया सी लाहौर, 16 नूं चुकी है ना, मैं 14 नूं लाहौर चला गया सी वर्ल्ड पंजाबी पीस कॉन्फ्रेंस पार्टिसिपेट करने वास्ते, और जिस दिन कैबिनेट ने सहुं चुकी उदों मैं पाकिस्तानी सी। तुसी यकीन करोगे कि मेरे ख्याल जिन्नियां वधाइयां मैनूं पाकिस्तान पहुँचण ते भगवंत दे मुख्यमंत्री बनन दियां लेखकां ने, गायकां ने, आम बंदिआं ने दित्तियां, मैं आप परेशान सी भी यार इन्ना पॉपुलर है इस धरती ते, हुण तक कि तां सुणिआ सी नवजोत सिंह सिद्धू बड़ा पॉपुलर है, पर जिन्नियां मुबारकां भगवंत दीआं मिलीआं मैनूं उन्नियां मुबारकां किसे आर्टिस्ट वास्ते मैं नहीं वेखियां। लोगों नूं लग्गिआ कि एक साडा जी जिवें मुख्यमंत्री बन जांदा। दूसरी गल है कि मैं दोवें मौके ते हाज़र नहीं सां, तो मैं उन्हां चों वी नहीं जिहड़े कोशिश करके कहिंदे ने कि सत्ता दे उन्हां गलियारिआं तक पहुँच बनाई जाए, जा जाण बुझ के दुखी कीता जाए टैलीफोन कर करके। हाँ लिखती मुबारक दित्ती मैं, मेरा बनदा सी, जबानी मेरी गल नहीं हुई, लगभग 15 दिन बाद मेरी गल हुई, वह भी टैलीफोनिकली। 4 तरीक शायद ऐसे जुलाई दी नूं, जिहड़ी 3 तरीक शाम की गल है, उस दिन जरूर टैलीफोन आया, असीं आपस गल्लां कीतियां, गल्लां गल्लां दे विच उन्होंने कहा कि तुसीं 5 तरीक नूं जरूर आओ, कैबिनेट नूं एक्सपेंड किया जदों बाबू सिंह मान मैं ते भगवंत जी तिन्ने एक दूसरे नाल कट्ठे राबते च सां टैलीफोनिकली, तो मैं हामी भर दित्ती, पर मेरा गोडा दुखदा करके मैं रिलकटेंट सी जाण वास्ते। बाद च मैनूं साहब कुलदीप सिंह धालीवाल मेरे मित्र ने इसे कैबिनेट जी ने उन्होंने कहा कि तुसीं लाजमी आओ, सारे दोस्त उत्थे होणगे, तुसीं वी मिलियो आ के। उदण मैं मिलिया सिर्फ मुख्यमंत्री बनन तों बाद पहली बार,
और जो सहु चुक समागम से उदों तो मैं नहीं मिले क्योंकि फासला साढ़ा ज़्यादा से मैं जी कतार बैठा से उतों वाहवा दूर से बस चाह के प्याले जो बैठे से तो मैं तुरन लग्या तो वापस आने लग्या तो मैनू मेरे मित्र ही कुलदीप सिंह धालीवाल हरपाल सिंह चीमा कह लगे कि सी एम साहब मिल जाओ। मैं यार हूँ बहुत बिजी ने गवर्नर साहब के को बैठे ने मैं इस वक्त चंगा नहीं लगता कि जाके डिस्टर्ब कर खैर मैं लै गए तो जिमें मैं वेखण सार भगवंत तुरी उठ के आए मैं बड़ा चंगा लग्या जिमें छाती ने लग्या मैं ठंड पी चौखी ठंड पी मैं लग्या कि मैं अज तक 8 साल की टोटल पोलिटिकल लाइफ वाले किसी बंदे नूं दो बार मैंबर पार्लीमेंट बनता नहीं वेख्या तो पहली बार असैम्बली का मैंबर बनते चीफ मिनिस्टर बनता नहीं वेख्या मैं चंगा लग्या कि लोग शक्ति किड्डी अथाह किन्नी समर्थ है कि एक बंदे दी एड्डा वड्डा यकीन करती है तो नाल ही मन च आ गया कि भगवंत वो रिजल्ट दे सके जो लोगों की आसा उम्मीदा वाले ने मेरे मन ने कहा कि हाँ इहदी नीति ते नीयत दोवें स्पष्ट ने गुरु महाराज कृपा करनगे। मैं अरदास की अपने मन के अणबोली अरदास कुछ फ्रिक्शन ऑफ सैकेंड की खेड है सारी जी वापस तुम दस रहा मैं वापस तुरन लग्या मैं क्या भगवंत मैं हूँ चलदा मैं वेले सिर पहुँचना कहते नहीं मैं गवर्नर साहब न मिला गवर्नर साहब मिलाया तो दसन लगे जी ये मेरे वड्डे ने जदों कदे कोई असी किसी इशू ते कोई जानकारी लैनी होवे ते असी इन्हां तों मदद लैंदे आ साढ़े वड्डे वडेरे 92-93 तो मेरे मेंटर ने मैनूं बड़ा चंगा लग्या गवर्नर साहब नाल कुछ गल्लां होईआं भगवंत दी हाज़री च जिवें मैनूं पता सी कि वह बहुत अच्छे स्टेट्समैन रहे ने जर्नलिस्ट रहे ने उन्हें गल्लां कीतीआं अपने मित्र सरदार इकबाल सिंह गवर्नर रहे पांडीचेरी दे मेरे मित्र ने मेहरबान वड्डे भाजी ने उन्होंने हवाले ने गल की कि तुहानूं मिले सी तुहानूं किताब जिहड़ी राग रतन पंजाबी यूनिवर्सिटी ने छापी वह दित्ती सी तुहानूं वह असीं तैयार करवाई सी तेज प्रताप सिंह संधू तों बड़ा चंगा लग्या गवर्नर साहब नूं भी उन्होंने कहा कवि फिर आना मिलना मैं कहा जी मैं अपनी हिंदी की किताब जी छपी मेरी आधार भूमि तुहानूं भेजांगा फिर भेज भी दी मैं किसी दोस्त दे हत्थ भगवंत नूं मिलना मेरे लिए माना नहीं रखता मेरे लिए माना यह रखता कि भगवंत लोगों को की दिंदा मैं जफियां चार घट पाला वध पाला मैनूं बहुता फर्क नहीं पैंदा सत्ता दे गलियारियां दे विच इंपोर्टेंट चीज़ यह है कि लोगों को की हासिल हो रहा गवर्नेंस देने वाली जिहड़ी साडी ब्यूरोक्रेसी है कि वह लोगों दीआं आसां उम्मीदां दे मुताबक एक्ट करदी कि नहीं करदी कि सानूं हैल्थ सिस्टम एजुकेशन सिस्टम एनवायरमेंट दे नाल सिलसिले संबंधित इशूज़ नूं कोई राहत मिलती कि नहीं मिलती सोशल स्ट्रक्चर दे विच जिहड़ी लॉ एंड आर्डर सिचुएशन है सुधरती कि नहीं सुधरती पर जिन्ने दुश्मनां च घिरिया होया जिवें बत्तियां दंदां च जीभ घिरी हुंदी है पर जीभ हर वारी टुक्की नहीं जांदी मैनूं यकीन है कि बत्तियां दंदां दे विच भगवंत सालम सबूता वह रोल प्ले करदा ही रहेगा जिहड़ा रोल उहदा करना बणदा है। साहित अकादमिया दे नाल तुसी लगातार ता उम्र जिंदगी दे वड्डा दहाका जुड़े रहे हो ते हुण वी जुड़े हुए हो किद्दां मानदे हो किथे क जाके खड़ा है भाषा विभाग की गल करिए साहित अकादमिया की गल करिए लिटरेचर की गल करिए पंजाब की गल करिए तुहानूं की लगता है किन्ना कु सुधार की जरूरत है की होएगा सुधार या फिर महज गल्लां बातां ही ने आश्वासन ही एक दूजे नूं देना भरोसा ही एक दूजे नूं देना। तुसीं गल कीती अकैडमिया की वह बिल्कुल वक्री गल है जबान वक्री गल है विद्यक अदारे वक्री गल है इन्हां दा संबंध आपस दे विच है भी ते नहीं भी अकैडमिया उदों बणिया 1954 दे विच पहली बार पंजाबी साहित्य अकैडमी लुधियाणा जिहदा मैं भी 4 साल प्रेजिडेंट रहा 2010 तों लैके 14 तक जदों पंजाबी विच साडे कोल टूल्स है नहीं सी भाषा दे अध्यापन दे पढ़ाउण दे उस लोड़ चों निकली अकैडमी उहदा मकसद भाषा का विकास नहीं सी भाषा के अध्यापन का विकास से कि एम ए क्लासेस तो शुरू कर लिया किताबां साढ़े कोल है नहीं तो तुहानूं शायद ना पता होगा कि जो पहले अध्यापक से उन्होंने पंजाबी एम ए है ही कोई नहीं सी एम ए है ही नहीं सी तो एम ए होनी कितों सी उहदे संस्कृत दे फारसी दे अंग्रेजी दे हिंदी दे वह टीचर जिहड़े से अपॉइंट किए गए से उन्होंने लोगों को मैं सल्यूट करदा अज भी जिन्होंने होर सबजैक्ट चों आ के पंजाबी जबान वास्ते नवीं किताबां पहलियां जिहड़ियां ट्रेंड कीतियां डिजाइन कीतियां प्रिंट कीतियां लिखियां जिन्हां च हिंदी दे विद्वान डॉक्टर विद्या भास्कर अरुण सी फिलासफी दे प्रोफेसर डॉक्टर शेर सिंह सी धर्म शास्त्र दे डॉक्टर भाई जोत सिंह सी
डॉक्टर प्यार सिंह सी वह भी पर्शियन के प्रोफेसर से, प्रोफेसर प्रीतम सिंह जी भी पर्शियन के प्रोफेसर से, प्रोफेसर गुलवंत सिंह वह भी पर्शियन के प्रोफेसर से, फारसी जिन्होंने आप कहने, उन्होंने लोगों का बड़ा वड्डा रोल है, बड़ा वड्डा रोल है। पर हौली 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 डिल्यूट हुंदा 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 अकैडमियां जिहड़ियां साडियां ने वह पावर सेंटर्स बन गई हैं। कोई चीज़ जो पावर सेंटर बनती वो पावर वाली सारिया भैड़ा लैके आती है। और अज असी भाषा के विकास वास्ते भाषा विभाग बने, वो फंड स्टाफ्ड है, पैसे धन की कमी होने करके अपन प्लैनस में सिरे नहीं चढ़ता। जोड़ा सब तो बड़ा संकट है जो हुकूमतों की फाइलों च नहीं आता कदे भी, जोड़ा भाषा विभाग के कर्मचारी भी नहीं मन गए, वो संकट आ लियाकत का संकट। ओडे ओडे सिर कितों हो गए, जीत सिंह सीतल वर्गे, कैनी लाल सिंह वर्गे, पूर सिंह घुम्मण वर्गे, प्रताप सिंह वर्गे, कैंतल वर्गे, वो सिर कितों आने जी योजनाकारी करे। साड़ी ट्रैजडी ये आ कि असी लियाकत पक्षों हौली हौली पंजाब बंजर हो रहा, यूनिवर्सिटियां दे विच ओवरलैपिंग बहुत हो रही है। गुरु नानक यूनिवर्सिटी वाला काम भी पंजाब करी जा रही, पंजाब वाला काम भी पंजाबी करी जा रही है, प्राइवेट यूनिवर्सिटियां दे उत्ते मक्खी ते मक्खी मारी तुरी जांदियां ने। मैनूं लगता कि एक होलिस्टिक प्लैनिंग की लोड़ है कि पंजाबी भाषा के विकास वास्ते जिन्ने अदारे अकैडमिया ने, केंद्रीय पंजाबी लेख सभावां ने, दोवें भाषा अकैडमी जलंधर है, कुछ कॉलेज काम कर रहे जिम्मे ला जी जन खालसा कॉलेज लुधियाना आ, खालसा कॉलेज अमृतसर आ, उन्हां दे अपने सेंटर बड़े अच्छे डिवेलप हो रहे हैं। इस तरह यूनिवर्सिटियां ने साडियां स्टेट दियां, स्टेट ओन्ड यूनिवर्सिटी की गल करदा, प्राइवेट सैक्टर दी यूनिवर्सिटियां विच पार्टिसिपेट कर सकदी है। इन सारे का एक कैलेंडर तैयार किया जाए कि सालनामा किवें तैयार करना है, उसके विच किहड़े किहड़े काम किहड़े किहड़े धिरने करने ने, ताकि ओवरलैपिंग ना होवे। पहले साडे कोल साधनां दी कमी है। सो जिहड़ी लियाकत दा काम जिहड़ी यूनिवर्सिटी दा जिहड़ा विद्वान कर सकदा उसनूं सौंपिया जाए। हुण वारशाह दी शताब्दी है, 300 साल जन्म शताब्दी उसकी, हुण उही काम आर्ट्स काउंसल ने करना, उही काम पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला ने करना, उही काम पंजाबी साहित्य अकादमी लुधियाना ने करना। जे इही काम वंडवा होवे कि तुसीं सिर्फ अकैडमिक्स लैनी है, रिसर्च का काम तुसीं करना है, म्यूजिक संभालण का काम फला इंस्टीट्यूशन ने करना है, कंपीटिशन किने कराने ने, उस सारी चीज़ लोगों के मन फिक्स करने वास्ते सानू एक टाइम बेस्ड प्लैनिंग की लोड़ है। उहदे नाल रिजल्ट जिहड़े मिलणगे उह साडी स्टेट वास्ते फायदेमंद होणगे। जिवें अज माफ करना, साढ़े कोल एक अथेंटिक कायदा नहीं हैगा, बनाया तो हुण स्कूल एजुकेशन बोर्ड ने भी छापिया होया, प्राइवेट सैक्टर के खिलाड़ियों ने भी छापिया होया, पर यूनिफॉर्मिटी जिवें होनी चाहिए वो यूनिफॉर्मिटी है नहीं। एज ग्रुप्स तो बिना साढ़े जिहड़े बाकी पाठक्रम ने उहदे विच समस्या ये आ रही है कि उहदे लैवल दीआं किताबां है नहीं। तीसरी समस्या ये आ रही है कि एक पेंडू बैकग्राउंड का बच्चा है, एक शहरी बैकग्राउंड का बच्चा है, दोवां दे माइंडसैट का फर्क है, मैंटल लैवल का फर्क है, मानसिक पद्धर का फर्क है। वह पद्धर का फर्क होने करके उस किस्म के टूल्स उन्होंने चाहिए ने। बिल्कुल जिहड़े खिडौने मेरी पोतरी दे ने, आशीष कौर दे ने, वह खिडौने एक पिंड दे न्याणे दे है ही नहीं। हुण जिवें मतलब चार साल की बच्ची चार सितंबर च होना जो उन्हें वो ऐप स्टोर के फोन के मिनट च कढ लैंदी है कि कहड़ी डाउनलोड कित्थों करनी है, जिहड़ी मैनूं हुण तक नहीं आउंदियां चीज़ां वो सारियां। उसकी मानसिकता को केटर करने वास्ते सानू पिंड वाला जो उड़े वाला कायदा वो कम नहीं देगा, वो सानू वखरा डिजाइन करना। तो बहु गिणती उन्होंने न्याणे की हो गई है जिहड़े जैट युग के न्याणे ने अगे। सो कहने का मतलब यही सारी योजनाकारी जी है वास्ते एजुकेशन टेक्नोलॉजिस्टां का रोल बहुत वड्डा बनता, जिहड़ा असी बहुत पिछे पा दिता। एजुकेशन टेक्नोलॉजी के कम जिहड़े साढ़े सिक्ख्या तंत्र के अदारे ने, खास करके एजुकेशन की पढ़ाई कराने वाले, मास्टर डिग्री कराने वाले, एजुकेशन की बी एड कराने वाले, वो जिहड़े टेक्नोलॉजिस्ट ने उन्हां दी मदद लैण दी लोड़ भी एक पाठक्रम जिहड़े प्लैन करने नूं किवें कीते जाण। मैं समझदा कि सानू सारयां नूं रल के, हुण कल असीं इकट्ठे सां लुधियाणे च, संत बाबा बलबीर सिंह सीचेवाल सी मैंबर पार्लीमेंट सी, अपना दूसरा संजीव अरोड़ा और नैशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल दे चेयरमैन से सर जसवीर सिंह जस्टिस साहब, इस तरह ही एस सी अग्रवाल सन जिहड़े मैंबर उन्हां दे हैगे। मैं कहने लगे कि कर सकते हैं असं होर वध एनवायरमेंट अवेकनिंग वास्ते, मैं उन्होंने कल ही सुजैसट करके आया कि तुम जड़िया साड़िया एक्सरसाइज बुक्स ने जो कापियां छपदिया ने आखिरी पन्ना कोरा जाता खाली जाता, उत्थे एनवायरमेंट के मैसेज पाओ, क्योंकि हर रुख चीर के ही तो कागज़ बनता है, तो उस रुख में कुछ तो मोड़िए, ज्ञान ही मोड़िए, ताकि लोगों की अवेकनिंग होएगी। अज ट्री प्लांटेशन की गल तो हो रही है,
रुख लाने की गल हो रही है, रुख संभालने की नहीं हो रही। रुख संभालने किवें ने, किहड़े रुख नूं किवें संभालना, किस मौसम च किवें संभालना, ये भी ज्ञान देने की लोड़ है। लिटरेचर का हिस्सा भी होना चाहिए, ये विज्ञान का हिस्सा भी होना चाहिए। ये ईवन उस किहड़े-किहड़े रुख नाल किहड़ी किहड़ी इकोनॉमी जुड़ी हुई है, किहड़े-किहड़े रुख नाल साडी सोशल हैल्थ जुड़ी हुई है। जिवें मैं कुलदीप सिंह धालीवाल नूं सजेस्ट करके हटिया कि तुसीं खेतीबाड़ी ते पेंडू विकास दे मंत्री बने हो, तो तुसीं अगले साल तक, अगले साल जो प्लांटेशन रुखां दी होनी है तो सोशल फॉरेस्टी विच अंब नूं जामण नूं लाओ। तुसीं क्यों एक वो फलावरी लैंगुए जिहड़े हैगे ने दरख्त सड़कां दे कंढे लवाई तुरे जा रहे हो, और मैं उन्हां लोकां चों इक हां जिन्हें बचपन के अंब ही वो चुपे हुए जो सड़क के कंढे से लगे हुआ अंब हुंदा सी, जामण ही वो खाधे हुए जिहड़े मतलब सड़क के कंढे लगे हुंदा जिहदा माई खसम कोई नहीं हुंदा। सो असी कुल मिला के होलिस्टिक जी एक अप्रोच है वो विकास से राह तुर सकते हैं। ये लिटरेचर शामिल है, ये जीवन विहार शामिल है, ये विद्यक अदारे जे फर्ज किया अंब का बूटा ही है नहीं, न्याणे की दिखाओ कि अंब का बूटा किहो जिहा हुंदा, शरीर में फुल किहड़ी रुत्ते पैंदे ने की दसोगे, ये सारा कुछ जरूरत नहीं कि तस्वीरां च दिखाउणा। अजकल तस्वीर ही दिखा के बड़े परेशान हो जाने, सिखा लिया तस्वीर वाला फुल हो रहा जरा सचमुच जरा जो शरीर दड़िया छणकदियाँ सियाल संगीत का मुकाबला कौन कर लू, तो जो शरीर का बूटा होएगा तो ही फलियाँ छणकनगिया, तो ही बच्चे की मानसिकता चुची जाएगी। मैं मतलब तुम अपने परिवार की गल दसदा, मेरी पोतरी दसा जी तो निकी जी है, वह जाके आई है गोवा अपने प्यो माँ प्यो नाल, जिमें समुद्र कलवल कर दया लहर वो वेख के आई है, ये समुद्र खौलता हो आता से तो डरती सी, किमें माँ या बाप वह चुकता से उन्होंने कोई किताब नहीं पढ़ा सकती, जिमें रेते उन्हें घर बनाया, रेते उत्ते उन्हें निक्किया निक्किया खेडां खेडियां, वो सारिया चीज़ा जड़ियाँ जो अखी वेखते हैं कोई चीज़ वेखते हैं उदो सू चीज़ वध एजुकेटिव बनती है। सानू अपने विद्यक अदारे जिन्ना वह मैंटल लैवल एज लैवल है जोड़ा बच्चे का, वो मुताबक साहित वो मुताबक विजुअल्स वो हाण के जोड़े माहौल के फैले हुए पाठक्रम, मैं लफ्ज़ वरता वो वास्ते मैं सिलेबस ही कहना, ग्राउंड भी एक सिलेबस है। समय की नज़ाकत देखते हुए अखीर दे कोई कविता जो तो दिल के नेड़े हो तो लगता है कि अज इस मौके के उत्ते सुनानी चाहिए वो जरूर सुना दे। मैं मौका कोई नहीं हुंदा, मौका कविता का तो कोई मौका हुंदा ही नहीं, जो वरत लो उदो उस रूप के मैं तो एक गल कहना हुंदा, मेरे दो स्लोगन ने दोवें किसी अपनी गजल च सुनावांगा कि कच्चे वेड़िया ने जिहड़ा सानू सबक पढ़ाया, सच्ची अड़े थोड़े वेले सानू बड़ा काम आया। कच्चे वेड़िया ने जिहड़ा सानू सबक पढ़ाया, सच्ची अड़े थोड़े वेले सानू बड़ा काम आया। आडा बनिया तो दौड़ देना असी कदे डिगे, संग मरमर उत्ते सानू तुरना ना आया। जां मैनू पुछदे ने कि तू जिन्ना कु कामयाब हो सकिया, दोस्तां नू भरमे मैं बड़ा कामयाब होगा, कामयाबी बड़ा घर दूर है, पर जिन्ना कु हो सकिया उहदा इक्को ही स्लोगन है कि वड्डियां दे मोह अते निक्कियां दे प्यार नाल, वड्डियां दे मोह अते निक्कियां दे प्यार नाल हर जंग जित्ती है मैं इसे हथियार नाल। जिहनूं वड्डे मोह नहीं करदे, जिहड़ा निक्कियां नूं प्यार नहीं करदा वह लक्कड़ है, बंदा नहीं है। मैं लक्कड़ होण तों हमेशा बचण की कोशिश करदा, मैं लक्कड़ ना होवां यही अरदास नंदप्रीत जी तुसीं करो मेरे वास्ते, वह दिन ना आवे कि तुसीं लक्कड़ दे नाल डायलॉग करो, लकड़ों को बोले चोले कोई हंगारा कोई ना देवे। मैं फिर एक गल आखांगा अखीर दे विच, आखरी वही गजल का शेर है मेरा कि इक्को वारी मंदिर जाके, इक्को वारी मंदिर जाके पत्थर तां भगवान बन गया, इक्को वारी मंदिर जाके पत्थर तां भगवान बन गया, किन्नी वारी मंदिर जाके पत्थर कोई इंसान बन गया। असीं पथरा रहे हैं, फ्रीज हो रहे हैं, सुंगड़ रहे हैं, पंजाब नू ही नहीं पूरी मानवता नू अज फैलन दी लोड़ है, सुंगड़न दी लोड़ नहीं। बहुत शुक्रिया गिल साहब, तो असी आस अरदास उम्मीद करते हाँ तो तुसी इस तरीके नाल हसते वसते रहो, तो दिल खोल के दिल दियां गल्लां करते रहो। बहुत शुक्रिया। मैं बार बार चेते करता जो प्रेमेशिया लफज लिखे कि दिसदा ना, तो मैनू मासूम जिहा चेहरा अमन दा चेते आउंदा जदों पहली बार इहनू 2016 च मिलिया सां, इहने दस्सिया कि मैं चैनल शुरू कर रहा, तो मैनू लगता सी कि यह मलूक जी जिंदड़ी एडे वे भार नूं चुक सकेगी, पर अज मैं जाना जा मेरा मन जाने जिन्ना चा चा खुशी चा कि यार साढ़े अमन ने, अमन खटखट ने
ਉਹ ਸੰਸਾਰ ਸਿਰਜ ਦਿੱਤਾ ਜਿਹਦੀ ਮੈਂ ਕਾਮਨਾ ਤਾਂ ਕਰਦਾ ਸੀ ਪਰ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਰਜੀਮ ਉਸਰ ਸਕੇਗਾ। ਸੋ ਮੈਂ ਪ੍ਰਾਈਮੇਸ਼ੀਆ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਦੇ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ ਜੰਮਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੇ ਕਨਸੀਵ ਜਿਵੇਂ ਸਾ ਆਈਡੀਆ ਕੀਤਾ ਉਸਨੇ ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਅੱਖੀਂ ਵੇਖਿਆ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਰੇ ਮੇਰਾ ਅਤੇ ਇਸ ਚੈਨਲ ਸਾਥ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਰਹੇ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਇੱਕ ਨਜ਼ਮ ਹੈ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਕਿ ਤੇਰਾ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਰਹੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਤੀਕ ਰੱਬ ਤੋਂ ਦੁਆ ਕਰ ਕਦੇ ਵੀ ਨਾ ਸ਼ਾਮ ਹੋਵੇ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ ਸਰ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ, ਸਾਨੂੰ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਮੈਂ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਦੇ ਬੰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋਕ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣ ਲਈਆਂ ਮੇਰੀਆਂ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਵੀਰਿਆ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਤਾਂ ਗੁਰਭਜਨ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਜੀ ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤਮਾਮ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਸਲਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਸ਼ਾਇਰ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸੋਚਦਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਕਵੀ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸੋਚਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਝਾਤ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਦਿਲ ਨੂੰ ਟੁੰਬੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਦੇ ਵੀ ਬੜੀ ਨੇੜੇ ਜਾ ਕੇ ਢੁੱਕੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਗੱਲਾਂ। ਤਾਂ ਇਸ ਮੁਲਾਕਾਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਪ੍ਰਤੀਕਿਰਿਆ ਟਿੱਪਣੀ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦਿਓ। ਫਿਲਹਾਲ ਮੈਨੂੰ ਅਨੰਦਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਵੇਖਦੇ ਰਹੋ ਪ੍ਰਾਈਮ ਏਸ਼ੀਆ ਟੀਵੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ।